إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين اگر آپ کے پاس کوئی بہت ہی قیمتی انمول اور اہم چیز ہو تو یقیناً آپ اس کی بڑی خاص حفاظت کریں گے, اس کو سنبھال کر رکھیں گے, اس کو خراب نہیں ہونے دیں گے, اس کو ضائع نہیں ہونے دیں گے, اور چونکہ وہ قیمتی بھی بہت ہے تو اس کو بڑا احتیاط سے رکھیں گے. یہ قیمتی چیز کیا ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ دو واقعات سنانے کے بعد. ایک مسجد جہاں میں مستقل نماز جمعہ پڑھانے کے لیے جاتا ہوں, وہاں پر مجھ سے ایک خاتون نے رابطہ کیا اور مجھے بتایا کہ میرے شوہر جو ہیں جن کے ساتھ میں ایک گھر میں رہتی ہوں, کرائے کا مکان ہے, میری ایک دو یا تین سال کی بچی ہے, میرے شوہر کسی اور عورت کے ساتھ دلچسپی رکھتے ہیں, اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں, رات کو گھر دیر سے آتے ہیں, نہ مجھے ٹائم دیتے ہیں نہ میرے بچی کو ٹائم دیتے ہیں. میں خود ایک ایسے خاندان سے تعلق رکھتی ہوں جو انتہائی کم آمدنی والا خاندان ہے, میں ان سے لڑ کے کہیں جا بھی نہیں سکتی, وہ مجھے معلوم ہے کہ میں اپنے بھائیوں کے لیے اور اپنے والدین کے لیے ایک بوجھ بن جاؤں گی, تو مجھے مشورہ دیجئے کہ میں کیا کروں. میں نے کہا آپ ان کو سمجھائیں, ان سے بات کریں, آخر وہ آپ کے ساتھ ایسا کیوں کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی میں نے بہت کوشش کی, میں نے بہت محبت کرنے کی کوشش کی, بہت خدمت کرتی ہوں, لیکن ان کا رویہ نہیں بدلتا. اور وہ پہلے کسی بہت پریشانی میں آ چکے ہیں, توبہ تلا بھی کر چکے ہیں, معافیا مانگ چکے ہیں, لیکن پھر اپنے اس پرانی عادت کے اندر چلے گئے. تو بہرحال میں نے ان سے کہا بہن اللہ سے دعا کیجئے, ان کی خدمت کیجئے, آپ کے پاس واپسی کا بھی کوئی راستہ نہیں ہے, آپ کہیں اور جا بھی نہیں سکتی, کیا کر سکتے, اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس معاملے میں آزمائش رکھی ہے. اسی مسجد میں ایک اور صاحب میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ میں بہت پریشان ہوا, میرے لیے دعا کیجئے.
मैंने कहा जनाब बताइए क्या मसला है, अल्लाह ताला आपकी परेशानी को दूर फरमाए। कहने लगे कि मेरी शादी हुई, मेरी दो बच्चियां हैं, दो बेटियां हैं। शादी के कुछ अरसे के बाद मेरी बीवी ने मुतालबा करना शुरू कर दिया कि मुझे अलग घर लेकर दो, हत्ता कि मैं अपने वालिदैन का इकलौता बेटा हूँ, उनका ख्याल करने वाला हूँ। रोज़ रोज़ के झगड़ों से तंग आकर, उसकी बातों से तंग आकर मैंने एक अलग से मकान किराए का ले लिया और उसको वहाँ शिफ्ट कर दिया। लेकिन उसके जो मुतालबात हैं बढ़ते जा रहे हैं कि तुम अपने वालिदैन से ताल्लुक ना रखो, तुम अपने वालिदैन से बात ना करो, तुम वहाँ जाया ना करो। और सिर्फ ये नहीं कि मेरे वालिदैन से मुझे रोक दिए, बल्कि अपने वालिदैन को हर वक्त अपने घर बुला के रखना, मैं उनकी खिदमत करता हूँ, मेरी बीवी के वालिदैन हैं, मेरे सास ससुर हैं, उन्होंने अपनी बच्ची मुझे दी है, तो मैं उनकी भी खिदमत करता हूँ, उनसे अच्छा अखलाक रखता हूँ। लेकिन वो बस मुझसे हर वक्त इस बात पर झगड़ा करती है, यहाँ तक कि उसके वालिद उसको उठाकर अपने घर ले गए कि बस अपनी बेटी को लेके जा रहा हूँ, तुम इसको खुश नहीं रखते। और अब कई महीने गुजर चुके हैं, उन्होंने खुला का दावा भी कर दिया है और इल्ज़ाम ये लगाया मेरे ऊपर कि मैं अपनी बच्चियों को मारता हूँ, अपनी बीवी को मारता हूँ। काशिफ भाई, मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, मैंने कभी उसको हाथ नहीं लगाया, मैंने कभी उसको बुरा भला नहीं कहा। और मेरा दिल रोज़ तड़पता है अपनी बच्चियों के लिए, अपनी बेटियों के लिए, वो मुझे उससे मिलने भी नहीं देते। कोर्ट में मैंने जाके अपनी बच्चियों को कई अरसे के बाद, कई महीने के बाद देखा, मैंने अपनी बीवी से रब्ता करने की कोशिश की। जज ने भी कहा कि देखो तुम दोनों एक कमरे में जाओ, बैठ के आपस में बातचीत करो, कोशिश करो इस मसले को हल कर लो, जज तक ने ये कहा। और हम दोनों को एक कमरे में भेज दिया कि जाओ आपस में बैठ के बात करो, ये झगड़े करना लड़ना अच्छी बात नहीं है। और हम दोनों कमरे में गए, मैंने उसको बहुत समझाया कि मुझे बताओ तो सही मेरा कसूर क्या है, तुमने मुझे मेरे वालिदैन से अलग कर दिया, मैंने तुम्हारी बात मान ली, अब तुम ये कहो कि मैं अपनी माँ से मिलने भी ना जाऊं तो ये नहीं हो सकता। उसने कहा कि तुम्हारे वालिद तुम्हें ये शे दे रहे हैं बार बार कि मेरी बच्ची ऐसी, और मेरी बच्ची का ख्याल नहीं रखते हो, मेरी बच्ची की बात नहीं मानते हो, मेरी बच्ची खुश नहीं है, तुम्हारे लिए वो क्यों कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं उनकी बेटी हूं। उन्होंने कहा कि तुम उनकी बेटी हो और तुम्हारा बाप तुम्हारी मोहब्बत में तड़प के तुम्हारा घर बर्बाद कर रहा है, जरा थोड़ी देर के लिए सोचो, मेरी ये जो दो बेटियां तुम्हारे पास हैं उनके लिए मेरा दिल कितना फटता होगा और मैं कितना रोता हूँ रात को कि जब मैं अपनी बच्चियों से मिल नहीं सकता। आप भी यकीनन ऐसे घरों को जानते होंगे कि जिन घरों के अंदर मियां बीवियों के झगड़े हैं, आपस में नहीं बनती, गालम गलोच होती है, मार कुटाई होती है, बच्चे तबाह बर्बाद हो रहे हैं, रोज घर के अंदर ये झगड़े देख रहे हैं। तो जिस मौजू पे मैं आपसे बात करने लगा हूं, ये मौजू आमतौर पे हमारे यहाँ डिस्कस नहीं होता, और मुझे अभी बताया गया, पता चला कि मैं चूंकि कुछ अरसे से शादी ब्याह के मौजू पे बात कर रहा हूँ, तो कुछ लोगों को इस बात पे एतराज भी है कि भाई मौलवी साहब क्या हर वक्त घर की, बीवी की, बच्चों की बातें करते रहते हैं, कुछ आसमान के ऊपर और जमीन के नीचे की भी बात कर लिया करें। तो जमीन के नीचे जो कुछ हमारे साथ होना है ना, वो जमीन के ऊपर की कारकर्दगी की बुनियाद पर होगा। सिर्फ तौहीद का दावा कर लेने से, अपने अकीदे तौहीद पर फख्र कर लेने से हमारा काम नहीं चलेगा। ये सारे अकीदा तौहीद और दावा तौहीद की जो असल रूह है, जो फल है, वो हमारी अखलाक, मामलात, इबादात, इनकी सूरत में जाहिर होता है। दावों से कुछ नहीं मिलेगा, सफेद लट्ठेदार कपड़े पहनने से भी कुछ नहीं मिलेगा, टोपियां लगाने से भी कुछ नहीं मिलेगा, खाली कपड़े ढकने से ऊपर डालने से भी सब कुछ नहीं मिलेगा। इसके अंदर जो जिस्म है ना, जो रूह है, उसकी पाकिजगी से जो अल्लाह ताला ने फरमाया ना, उस दिन माल फायदा देगा ना औलाद फायदा देगी, उस दिन जो चीज फायदा देगी उस शख्स को फायदा देगी जो कल्ब सलीम के साथ आएगा, अपने मामलात अच्छे करके आएगा। आज हमारे घरों में झगड़े हैं, जिसको हम इंग्लिश में डोमेस्टिक वायलेंस कहते हैं, मार कुटाइयां हैं, एक बदतमीजी है,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया, अरब का बुरा हाल था। औरतों को माल विरासत तस्लीम किया जाता था, उनकी कोई माशरे में हैसियत नहीं थी, उनको कोई नहीं गर्दानता था, जो चाहते कर देते थे उनके साथ। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अखलाक से, अपने किरदार से, अपनी बातों से अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए लोगों को बात बताई कि ये चीज़ ठीक नहीं है, और इसका हल बताया, इसकी वजूहात बताई। और कुरान करीम का एक तिहाई हिस्सा, एक तिहाई हिस्सा पूरी घर के मामलात के ऊपर है। कहीं बाप बेटे से गुफ्तगू कर रहा है, कहीं बाप बेटे से गुफ्तगू कर रहा है, कहीं बेटा बाप के साथ बात कर रहा है, कहीं शोहर बीवी से बात कर रहा है, कहीं बीवी शोहर से बात कर रही है, कहीं बच्चे आपस में प्लानिंग कर रहे हैं, कहीं तलाक की आयात हैं, कहीं निकाह की आयात हैं, कहीं इद्दत की आयात हैं, कहीं और मामलात हैं, कहीं विरासत के मामलात हैं। ये सब क्या है? ये फैमिली है, ये घराना है जिसको अल्लाह ताला मजबूत बनाना चाहते हैं, क्योंकि इस घराने की बुनियाद पर उम्मत उठती है, उम्मत की लीडरशिप उठती है। और जो चीज़ मैंने आपसे शुरू में जिक्र की कि अगर आपके पास कोई बहुत ही कीमती चीज़ हो तो वो कीमती चीज़ क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस साहब ने फरमाया, अद्दुनिया मता, ये दुनिया मता है, ये जिंदगी गुजारने का सामान है। वखैरु मताईहा, और इस दुनिया का बेहतरीन सामान, अलमरअतु सालिहा, एक नेक बीवी, एक नेक औरत है। आज अल्लाह ताला ने अगर हमें औरतें दी हैं, बीवियाँ बीवियाँ दी हैं, उनकी हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। ये जो हम फख्र समझते हैं ना कि अल्लाह ताला ने हमें सरदार बनाया, रिजालु कवामून अलन निसा, तो सैयदुल कौमी खादिमुहु, जो कौम का सरदार होता है ना, उसका असल मकाम खादिम का होता है, वो कौम का खादिम होता है। सरदार वो होता है जो रातों को उठ के अपनी रियाया की खबरगीरी करता है। सरदार वो होता है जो पहले खुद नहीं खाता, पहले अपनी रियाया को खिलाता है। सरदार वो होता है जिसको फिक्र होती है कि जब अल्लाह ताला मुझसे सवाल करेंगे कि तुम्हारी सल्तनत में एक शख्स भूखा रह गया, एक शख्स जरूरतमंद रह गया, तुम अपने घर में मजे से सो रहे थे, तुमने पेट भर के खा लिया, तुम्हारी रियाया भूखी थी, तो उसको फिक्र होती है कि मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। और फिर याद रखें, जिनके ओहदे सिवा उनकी सिवा मुश्किल, जिनको अल्लाह ने बड़े रुतबे और मनसब दिए हैं ना, तो उनकी पकड़ सवाल और जिम्मेदारी भी ज्यादा होती है। ऐसा नहीं होता कि अगर आप सरदार हैं तो आपकी मर्जी, आप जो चाहे करें। ये तो इस सूरत में तो अल्लाह ताला की तरफ से बड़ी आयात है, बड़ी वईदें हैं शरीयत के अंदर कि उसका आखिरत में क्या हशर होगा, कि अगर वो एक नाइंसाफी करने वाला सरदार होगा, नाइंसाफी करने वाला हुक्मरान या बादशाह होगा, तो उसका आखिरत में क्या मामला होगा। तो ये जो अल्लाह ताला ने हम मर्दों को घरों में औरतें दी हैं, बीवियाँ दी हैं, इनकी हिफाजत करना, इनकी ज़रूरियात को पूरा करना, इनकी कदर करना, ये हम सब की जिम्मेदारी है, मर्दों की जिम्मेदारी है। और जो वाकयात मैंने आपको सुनाए, इसलिए सुनाए कि आम तौर पे तसव्वुर किया जाता है कि जितने झगड़े हैं इनकी वजह मर्द होते हैं, इनकी जगह मर्द भी होते हैं, इनकी जगह औरतें भी होती हैं। हाँ, एक मामले में बराबर है, एक मामले में हम मर्द ज्यादा आगे हैं। वो मामला बराबर क्या है? बदअखलाकी में दोनों एक दूसरे दौड़ लगाने में आगे हैं कि बदअखलाकी में नंबर वन चले जाएं, गालियां दें, ताने दें, बुरा भला कहें, बात बात पे बहाने से कुछ ना कुछ कह दें, इसमें दोनों आगे हैं बदअखलाकी में। और मैंने आपके सामने जब फराइज की बात की थी मियाँ और बीवी के, तो मैंने आपके सामने बात रखी थी कि दोनों के ऊपर एक दूसरे के साथ अच्छे अखलाक करना उनकी जिम्मेदारियों में से है। माली जिम्मेदारी मर्द की है, और ये अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, रिजालु कवामून अला निसा बिमा फद्दलल्लाहु बाज़म अला बाज़, मर्द औरतों के ऊपर कवाम है, बिमा फद्दलल्लाहु, क्योंकि अल्लाह ने उन पर फजल किया, बाज़म अला बाज़, वबिमा अनफकू मिन अमवालिहिम, और इस वजह से कि अल्लाह ताला ने उनको जो माल दिया वो अपनी औरतों पर खर्च करते हैं। तो हाँ, एक दर्जा ऊपर है, लेकिन इस वजह से वो खर्च करते हैं, लेकिन फिर वो सरदार भी हैं, जिम्मेदार भी हैं। और जो दूसरा मामला, इसमें मर्द हकीकत में आगे हैं, जितना मेरी मालूमात और तजुर्बा है, आप बेहतर समझते होंगे, हाथ उठाने में औरतें भी हाथ उठाती हैं, लेकिन जितने हाथ मर्द उठाते हैं, जितनी मार कुटाइयां मर्द करते हैं, इतनी औरतें नहीं करती, इसमें हम आगे हैं। और ये हमारी जिम्मेदारी, हम कवाम हैं, हम घर के सरदार हैं, सैयद हैं,
तो हमारी जिम्मेदारी है घर के माहौल को अच्छा रखना, मोहब्बतों को फैलाना, बच्चों की अच्छी तरबियत करना, घर में ऐसा माहौल देना कि मियां और बीवी दोनों एक पॉलिसी बनाए अपने बच्चों के लिए और अपने घर के लिए कि उठना कब है, सोना कब है, खाना कब है, नमाजें कब पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, इबादत कैसे होंगी, मामलात कैसे होंगे। अगर इन दोनों में झगड़ा हो गया और ये अलाइनमेंट आउट हो गई, ये कैलिब्रेशन आउट हो गई, तो फिर केओस है, फिर झगड़ा है, बर्बादी है, तबाही है। तो ये जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने कुरान में और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारक में हमें दी। और देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्वा हसना है। क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में ऐसे मामलात नहीं हुए? बिल्कुल हुए। क्या आपने वो वाकया नहीं पढ़ा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महीने के लिए मस्जिद में सोए जब उनकी बीवियों ने उनसे मुतालबात किए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुछ रवायत में आता है कुछ और मामलात हुए, एक वादा एक बीवी ने तोड़ के दूसरी बीवी को एक बात बता दी जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तुमने किसी को नहीं बतानी, और उन दूसरी को बता दी, तो अल्लाह के मुख्तलिफ वाकयात आते हैं। लेकिन जो बात हमारे मौजू के मुतालिक है वो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महीने तक अपने घरों में नहीं सोए, बीवियों के पास नहीं गए, मस्जिद में सोए एक महीने तक। झगड़ा हो रहा, नाराजगी हो रही थी, परेशानी हो रही थी। अबू बकर आते हैं अपनी बेटी आयशा को समझाने के लिए रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, उमर बिन खत्ताब आते हैं अपनी बेटी हफ्सा को समझाने के लिए रज़ी अल्लाहु अन्हुमा। ये मामलात हैं, घरों में होते हैं, बाज़ औक़ात नाइत्तिफ़ाक़ी हो जाती है, बाज़ औक़ात इख्तिलाफ़ हो जाता है, बाज़ औक़ात सर्दी गर्मी हो जाती है। अबू दर्दा रज़ी अल्लाहु अन्हु अपनी बीवी से कहते थे, देखो अगर तुम मुझे कभी गुस्से में पाओ तो मुझे ठंडा कर देना, और जब मैं तुम्हें गुस्से में पाऊंगा तो मैं तुम्हें ठंडा कर दूंगा, अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो फिर मसाइल पैदा हो जाएंगे। क्योंकि ये दोनों, हम दोनों की जिम्मेदारी है, मियां और बीवी दोनों की जिम्मेदारी। इसकी एक मिसाल और ले ले, एक इसकी मिसाल ये है कि आप ये किश्ती चला रहे हैं और किश्ती के चप्पू दोनों तरफ चलने चाहिए, अगर एक तरफ चलता रहेगा तो किश्ती कहां जाएगी, लेकिन ये चप्पू दोनों तरफ से चलते रहेंगे तो जैसे चाहेंगे किश्ती को मोड़ लेंगे जैसे, और किश्ती पार लग जाएगी, वरना किश्ती झूलती रहेगी समंदर के अंदर, चल नहीं सकेगी। तो जब तक ये दोनों सही तरीके से जिंदगी नहीं गुजारेंगे, मोहब्बत जिंदगी नहीं गुजारेंगे, अपने घर को नहीं चलाएंगे, तो घर की जो किश्ती है वो ना पार लगेगी और ना मामलात सही होंगे, बल्कि गड़बड़ और खराबी हो जाएगी। अल्लाह ताला ने कुरान में आयत उतारी, अर्रिजालु क़वामून अला निसा बिमा फद्दलल्लाहु बअज़हुम अला बअज़ व बिमा अन्फ़क़ू मिन अम्वालिहिम, और आगे अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लाती तखाफून नुशूज़हुन्न, और अगर तुमको अपनी बीवियों की तरफ से किसी नाफरमानी का डर हो तो तुम क्या करो, फ़ाइज़ुहुन्न, उनको समझाओ, समझ जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझती वाजुरून फिल मदाजी बिस्तर अलग कर लो, और अगर फिर भी नहीं समझती वदरिबहुन, तो फिर तुम उनको मार सकते हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये इजाजत दी, अल्लाह की आयत सुनाई और इजाजत दी, तो जो मदीना के लोग थे, बल्कि हुआ ये उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के नबी सल्लम के पास है और कहने लगे, अल्लाह के नबी सल्लम हमारी बीवियां बड़ी खुदसर हो रही हैं, बात नहीं सुनती हमारी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत मांगी कि हम उनको जरूरतन मार सकते हैं, आपने फरमाया हम मार सकते हो। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बल्कि अम्मा आयशा ने फरमाया, मा ज़रब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद्दु, आप सल्लम ने कभी अपने हाथ से किसी को नहीं मारा, वला इमरातन वला खादिमन, न किसी औरत को न कभी किसी गुलाम मुलाज़िम को, इल्ला युजाहिदा फी सबीलिल्लाह, मगर अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हुए। इब्न अब्बास फरमाते हैं कि जब उनसे पूछा गया कि अपनी बीवी को मार सकते हैं, तो आपने मिसवाक उठाई और कहा इससे मार सकते हो, क्योंकि मारने का मकसद उसको जख्मी करना नहीं है, मारने का मकसद उसके हाथ पांव तोड़ना नहीं है, मारने का मकसद सिर्फ उसको ये बताना है कि देखो मैं तुमसे नाराज हूं। अब मिसवाक से आप किसी का क्या नुकसान कर लेंगे अगर आपने मिसवाक से मारना हो। उमर में खताब आए, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में हमारी औरतें खुदसर हो रही हैं, बात नहीं सुन रही हमारी, झगड़े कर रही हैं, हमें इजाजत दीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत दी।
کچھ دنوں کے بعد عورتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس آ گئی اور آ کے کہا اللہ کے نبی ہم کی بیویوں سے کہ ہمارے شوہر ہمیں بہت مار رہے ہیں، بہت زور زور سے مار رہے ہیں، آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائیے. اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بات بتائی گئی، آپ نے فرمایا لیس اولئک بخیارکم، یہ تمہارے اچھے لوگ نہیں ہیں، یہ جو تمہیں مار رہے ہیں نا یہ اچھے لوگ نہیں ہیں. آپ نے صحابہ سے کہا میرے پاس عورتیں آئی ہیں وہ آ کے شکایات کر رہی ہیں تو مار رہے ہو اپنی بیویوں کو، یہ اچھے لوگ نہیں ہیں. یعنی اللہ کے نبی فرما رہے ہیں جو اپنی بیویوں کو مارتے ہیں وہ اچھے لوگ نہیں ہیں. اور جیسے عقبہ، جیسے معاویہ القشیری رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی سوال کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما حق زوجتی عہدنا علیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری بیویوں کا ہمارے پر کیا حق ہے؟ آپ نے فرمایا اذا تطعمها اذا تعمت، تم کھاؤ جب ان کو کھلاؤ، وتقسا ہوا اذا تسیتا، اور تم پہنو پہناؤ ان کو جب تم پہنو، یعنی اگر تم کھا رہے ہو اچھا تو اس کو بھی کھلاؤ، تم پہن رہے ہو اچھا تو اس کو بھی پہناؤ. اور آگے بڑی اہم بات کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا ولا تضرب الوجہ، اس کے چہرے پہ نہ مارنا کبھی. یعنی آپ نے فزیکل ابیوز سے روک دیا، جسمانی تشدد سے روک دیا، ولا تضرب الوجہ، اس کے چہرے پہ نہ مارنا، کیونکہ سب سے پہلے انسان کا ہاتھ چہرے پہ اٹھتا ہے. پھر آپ نے وربل ابیوز سے روکا، آپ نے فرمایا ولا تقبہ، منہ سے ان کو کچھ مت کہنا، کوئی خراب بات ان کو نہیں کہنا، تمہارا باپ ایسا، تمہارا بھائی ایسا، تمہارا خاندان ایسا، تم لوگ ایسے، پتہ نہیں کہاں سے لے آئے. یہ ساری باتیں آج ہمارے معاشرے میں کی جاتی ہیں. اور پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری چیز بتائی، آپ نے فرمایا ولا تہجر الا فی البیت، ان کو چھوڑنا نہیں یعنی ان کو نکالنا نہیں مگر گھر کے اندر ہی، یعنی کمرہ الگ کر لو، گھر سے مت نکالنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب اپنی بیویوں سے ناراضگی ہوئی تو اللہ کے نبی نے بیویوں کو نکالا، خود نکلے، خود نکلے ایک مہینے کے لیے، مسجد میں سوئے ایک مہینے کے لیے. نہیں نہیں کہا نکل جا میرے گھر سے، ہاتھ پکڑ کے چھوڑا اس کے ماں باپ کے گھر، نہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ نہیں ہے، یہ بھی اللہ کے نبی کی سنت ہے، یہ بھی اہل حدیث ہونے کی نشانی ہے کہ آپ اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلیئر الفاظ ہیں، کلیئر الفاظ. ولا تضرب الوجہ، ولا تقبہ، ولا تہجر الا فی البیت. ابن عاشور رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ جو اللہ نے آیات اتاری واللاتی تخافون نشوزہن فائزہن الی آخرہ، آپ نے کہا کہ لوگ جو بھی اس آیت کو غلط استعمال کرے اس کو چاہیے، قاضی کو چاہیے کہ اس کو جیل میں بند کر دے، اس کو قید میں ڈال دے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ دیکھیے کہ جب یہ جھگڑا ہو اور نافرمانی کا ڈر ہو تو اللہ تعالیٰ نے ایک پروسیس بتایا، تھری اسٹیپ پروسیس. یہ تھری اسٹیپ پروسیس کیا ہے؟ نمبر ون، ان کو سمجھاؤ، پیار سے سمجھاؤ، اگر غصے سمجھاؤ سمجھاؤ سمجھاؤ. وعظہن کہتے ہیں درد بھرا آواز، نصیحت والا آواز، سمجھاؤ ان کو. لیکن یاد رکھیں کہ سمجھانے سے پہلے ہم بھی اچھے ہونے چاہیے، یعنی ہم بیوی کو تو سمجھائیں اور خود وہی بد اخلاقی کرنے والے ہوں، وہی زیادتیاں کرنے والے ہوں تو اپنے کردار کو پہلے اچھا کریں. یہ تھری اسٹیپ پروسیس ہے. نمبر ون، فائزوہن، ان کو سمجھاؤ. نمبر ٹو، اگر وہ نہیں مانتی واجرون فی المداجع، ان کا بستر الگ کر لو، ان کا بستر چھوڑ دو، ان کو بستر سے ہٹا دو. اور کسی بھی غیرت مند عورت کے لیے اس سے بڑی ذلت نہیں ہو سکتی کہ اس کا شوہر اس کا بستر چھوڑ کے چلا جائے. اور اگر اس سے بھی بات نہ بنے پھر کیا کرو؟ وضربوہن، پھر تم ان کو مارو. مارنا کیسے؟ مسواک سے. لیکن یاد رکھے ما ضرب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قط بیدہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنے ہاتھ سے کسی کو نہیں مارا، ولا امراتن ولا خادم، نہ عورت کو نہ خادم کو. آج ہم سنتے ہیں نا، بیویوں کے معاملات بھی سنتے ہیں اور خادموں کے معاملات بھی سن رہے ہیں، کس طرح اپنے ملازموں کے ساتھ کیا جا رہا ہے، کس طرح اپنی بیویوں کے ساتھ کیا جاتا ہے.
इब्ने आशूर फरमाते हैं जो इस 3-step प्रोसेस को गलत इस्तेमाल करे उसको जेल में बंद कर दो, उसको कैद में डाल दो। क्यों? ये 3-step प्रोसेस को लोग उल्टा इस्तेमाल करते हैं। कैसे उल्टा इस्तेमाल करते हैं? पहले मारते, उससे आते ही मारते, हाथ उठा देते, घर में आए, दफ्तर में डांट खा के आए थे, पार्टनर से कोई नाराजगी हो गई थी, कारोबार में कोई नुकसान हो गया था, किसी ने मोहल्ले में कुछ कह दिया, किसी दोस्त ने बदतमीजी कर दी, रिकॉर्ड लगा दिया, गुस्सा किस पे उतारा? घर पे आके बीवी बच्चों के ऊपर। उसके बाद बात नहीं बनी और गुस्सा किया, फिर बिस्तर छोड़ दिया, फिर गुस्सा किया, फिर अब समझाने बैठे जब पता चला कि जी मसला हो गया। कितने केस आते हैं, गुस्से में तलाक दे दी, मौली साहब आप क्या करें, कोई रास्ता निकाल दें। अब भाई क्या रास्ता निकाल दें? उस वक्त सोचना था ना, जब शरीयत ने एक तरीका बताया था तुमको, तो लोग उल्टा इस्तेमाल करते हैं। ये इब्ने आशूर कह रहे हैं कि जो इस आयत को ऐसे इस्तेमाल करे कि अब उसके पास हर चीज करने का इख्तियार है, वो जो चाहे करे, मारे पीटे जो चाहे करे, उसको चाहिए, काजी को चाहिए उसको कैद में डाल दे। और ये बिल्कुल गलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मना फरमाया। और आप देखिए कि हमारा दीन हमसे क्या कहता है कि किस मुसलमान का इस्लाम अच्छा है। मन सलिम अल मुस्लिमूना बिलिसानी व यदी, जिसके हाथ और जबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। आज दुनिया में कितने अरब मुसलमान हैं? तकरीबन 2 अरब मुसलमान हैं। ये आपको हुक्म दिया जा रहा है कि अगर आप अच्छे मुसलमान हैं, आपका इस्लाम अच्छा है, तो दुनिया के 2 अरब इंसान आपके हाथ और जबान से महफूज रहे। तो वो इंसान जो आपके घर के अंदर रहता हो, वो इंसान जो आपके बच्चों का बाप या माँ हो, आप सोचिए कि उन 2 अरब मुसलमानों में से इस एक मुसलमान की शरीयत में क्या हैसियत होगी और अल्लाह की क्या हैसियत होगी। अगर 2 अरब मुसलमानों के आपकी जबान हाथ से महफूज रहने पर आपका इस्लाम अच्छा है, तो इस मर्द या औरत के अच्छे रहने पर आपके इस्लाम की कितनी अहमियत होगी। तो लिहाजा अपने घरों को अच्छा कीजिए, अपने घरों को मजबूत बनाइए, कुरान और सुन्नत की तालीमात को समझिए। ये कुरान और सुन्नत की तालीमात हमारी जिंदगियों को बेहतर बनाने के लिए है। अगर हम इन पर अमल नहीं करेंगे, हमारी अपनी ज़ाती ज़िंदगी, हमारी ज़वाजी ज़िंदगी, हमारी घरेलू ज़िंदगी, हमारी माशरती ज़िंदगी, हमारी इज्तिमाई ज़िंदगी सब तबाह बर्बाद हो जाएगी और हो रही है। क्यों? क्योंकि हम सिर्फ नारे और लगाते हैं और दावे करते हैं, अंदर से हम खोखले होते जा रहे हैं, खोखले होते जा रहे हैं। अगर आज अल्लाह ना करे हमारे गुनाह हमारे जिस्म पर ज़ाहिर होने शुरू हो जाएं, तो पता नहीं हम कहाँ जाएंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे और अल्लाह ताला में कुरान सुन्नत पर अमल करने वाला बना दे। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अल मुरसलीन अम्मा बाद। मैंने आपके सामने जो आज मौजू रखा वह ज़वाजी ज़िंदगी के झगड़े और डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर था और उसकी अहमियत मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्वा आपके सामने रखा, अल्लाह ताला की किताब कुरान की आयात आपके सामने रखी। और याद रखिए कि ये शैतान का सबसे बड़ा हमला यही होता है कि जब शैतान इंसान के घरों के सुकून को तबाह बर्बाद करते। सही मुस्लिम की रिवायत है कि शैतान समंदर पर अपना तख्त सजाता है और उसके पास मुख्तलिफ किस्म के छोटे शैतान आते हैं और आके बताते हैं आज मैंने किसी को चोरी पर डाल दिया, आज मैंने किसी को इस पर डाल दिया। उनकी बात सुनता है, ठीक है। और फिर एक शैतान आता है और आकर उससे कहता है कि आज मैंने 2 मियां बीवी के दरमियान झगड़ा डाल दिया। हदीस के अल्फाज हैं, तो बड़ा शैतान है उसको अपने करीब करता है, इधर आओ, ये है करने का काम, ये काम किया है तुमने। क्योंकि उसको मालूम है कि जब माशरे के अंदर किसी मियाँ और बीवी के दरमियान झगड़ा हो जाए और नाचाकी पैदा हो जाए, तो उसका सबसे पहला असर उसके बच्चों पर आता है, उस घर के ऊपर आता है।
और फिर उस घर के बच्चे बागी, उस घर के बच्चे परेशान, वो मियां बीवी परेशान, और फिर वो जानता है कि अगर एक घर मजबूत होगा तो उम्मत मजबूत होगी, माशरा मजबूत होगा। उसका सबसे बड़ा हमला है हमारे घरों के ऊपर होता है। और याद रखिए कि इसके अंदर सिर्फ वो लोग शैतान की बातों में नहीं आते कि जो बेदीन हो, जो नमाजें ना पढ़ते हों, जो रोजे ना रखते हों, जो मस्जिद में ना आते हों, अच्छे अच्छे दीनदार लोगों के घरों के अंदर भी मसाइल। क्योंकि शैतान के पास जितनी चालें हैं ना, उसके पास हर इंसान के लिए चालें, उसके पास एक आलिम को भी बहकाने के लिए चालें हैं, उसके पास एक जाहिल को बहकाने के लिए भी चालें। और उसका काम यह है कि वो एक गैप जब आता है ना, कि दिल से अल्लाह का तकवा खत्म हो जाता है, अल्लाह का डर और खौफ खत्म हो जाता है, तो वो उस गैप को ढूंढ के वहां अंदर आता है और वहां पे आके वो हमले करता है। और सबसे बड़ा हमला उसके घर के ऊपर होता है कि उसका घर बर्बाद हो जाए, उसके घर का सुकून बर्बाद हो जाए, उसके बच्चे खराब हो जाए और इस तरह माशरा खराब हो जाए। अपने घरों की हिफाजत कीजिए। ये शादी का मामला ऐसा नहीं है कि आपकी मर्जी से चलेगा। ये दो मुख्तलिफ इंसान एक साथ रहने के लिए जमा हुए हैं, अब इनसे नस्ल चलनी है। कहीं आपको झुकना होगा, कहीं उनको झुकना होगा, कहीं आप उनकी बात बर्दाश्त करेंगे, कहीं वो आपकी बात बर्दाश्त करेंगी, कहीं आप बड़े बन के माफ कर देंगे, कहीं वो छोटी बन के आपकी बात को सुन लेंगी और अफो दरगुजर करके खामोशी इख्तियार कर लेंगी। लेकिन जब तक ये दोनों फरीकैन, दो मियां और बीवी, आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत से नहीं रहेंगे, ये झगड़े ख़त्म नहीं होंगे बल्कि बढ़ जाएंगे। इसीलिए आप देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह के मौके पे जो आयात पढ़ते हैं, जो मस्नू खुतबा हाजा है, उसके अंदर जो आयात है, जो जुम्मे खुतबे में पढ़ी जाती हैं, उसमें चार दफ़ा अल्लाह ताला ने तकवे का जिक्र फरमाया है। अल्लाह से डर जाओ, अगर तुम्हारी बीवी तुम्हारे साथ ज्यादती कर रही है, खामोश हो जाओ, माफ़ कर दो, अल्लाह अजर देगा। तुम्हारा शोहर तुम्हारे साथ ज्यादती कर रहा है, चुप हो जाओ, माफ कर दो, अल्लाह तुम्हें अजर देगा। तुम मत करना, उसने अपनी कब्र में जाना है, तुमने अपनी कब्र में जाना। तुमने कहा उसने मुझे गाली दी, मैं भी गाली दूंगा, तुम्हें तुम्हारी गाली पे गुनाह मिलेगा, उसको उसकी गाली पे गुनाह मिलेगा, उसने गाली दी उसको गुनाह मिलेगा, तुम चुप हो जाओ, तुम्हें अल्लाह माफ कर देगा, तुम्हें अल्लाह सब्र पे भी अजर देगा। लेकिन उसने चूंकि गाली दी, गलत बात की, तो उसको उसकी सजा मिलेगी, इल्ला ये कि वो अल्लाह से माफी मांग ले। अल्लाह का तक्वा इख्तियार करें, अल्लाह से डर जाएं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के घरों की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमारे घरों के अंदर खुशी अता फरमा, ऐ अल्लाह हमारे घरों के अंदर मोहब्बत और सुकून अता फरमा, ऐ अल्लाह हमें अपने घर वालों के साथ अफू दरगुजर मोहब्बत के साथ नहीं गुजारने वाला बना दे। अल्लाह ताला से दुआ करें कि दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान परेशानियों का शिकार, अल्लाह ताला की मुश्किल को दूर फरमा दे। अल्लाह हमारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा दे। अल्लाह हमारे हुक्मरानों को अपने फैसले कुरान सुन्नत के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह इनको इत्तेहाद और इत्तेफाक अता फरमा दे, इनके अंदर इस्लाम की गैरत अता फरमा दे। अल्लाह इनको वो फैसले करने की तौफीक अता फरमा दे जो इस्लाम और पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। अल्लाह हमारे शहर कराची की हिफाजत फरमा दे। अल्लाह हमारे जान और माल इज्जत की हिफाजत फरमा दे। अल्लाह में नेक औलाद बना दे, नेक औलाद अता फरमा दे। ए अल्लाह हमें अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बना दे, उनकी आंखों की ठंडक बना दे। अल्लाह हमारी औलादों को भी हमारे लिए सदका जारिया बना दे, हमारी आंखों की ठंडक बना दे। अल्लाह तमाम बीमारों को शिफाए कामिल आजिल अता फरमा दे। एक दोस्त की सास साहिबा काफ़ी बीमार हैं, अस्पताल में एडमिट हैं, उन्होंने भी दुआ की दरख्वास्त की और लोगों ने भी दरख्वास्त की है। अल्लाह तमाम बीमारों को घरों में, अस्पतालों में, तमाम को शिफाए कामिल आजिल अता फरमा दे। अल्लाह हमारे तमाम महरूमीन जो हालत ईमान में दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह उनकी मगफरत फरमा दे। अल्लाह हम सबको जब तक जिंदा रख, हालत इस्लाम पर जिंदा रख, जब हमारा खात्मा हालत ईमान पर हो। अल्लाह ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारी खताओं को दरगुजर फरमा दे। ए अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्ची मोहब्बत, उनकी सुन्नतों से मोहब्बत और उनकी सुन्नतों पर अमल करने वाला बना दे। ए अल्लाह तौहीद पर कायम फरमा दे। ए अल्लाह हर किस्म के शिर्क बिदत और रियाकारी से बचा ले। ए अल्लाह इखलास अता फरमा दे। ए अल्लाह पांच वक्त की नमाज बाजमात मस्जिदों में अदा करने वाला बना दे। ए अल्लाह बाकायदी से कुरान करीम की तिलावत, उसको पढ़ना, समझना और अमल करने वाला बना दे। ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारी खताओं को दरगुजर फरमा दे। इन्नल्लाहा यामुरु बिल्अदलि वल इहसान व ईता ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाई वल मुनकरि वल बग़य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अक़िम अस्सलाह।